ਸਤਨਾਮ ਸ੍ਰੀ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਸਾਹਿਬ ਜੀਓ। ਸੁਣਿਐ ਸਿੱਧ ਪੀਰ ਸੁਰਨਾਥ, ਸੁਣਿਐ ਧਰ ਧਵਲ ਆਕਾਸ, ਸੁਣਿਐ ਦੀਪ ਲੋ ਪਾਤਾਲ, ਸੁਣਿਐ ਪੋਹ ਨ ਸਕੇ ਕਾਲ, ਨਾਨਕ ਭਗਤਾਂ ਸਦਾ ਵਿਗਾਸ, ਸੁਣਿਐ ਦੁਖ ਪਾਪ ਕਾ ਨਾਸ, ਸੁਣਿਐ ਈਸਰ ਬਰਮਾ ਇੰਦ, ਸੁਣਿਐ ਮੁਖ ਸਲਾਣ ਮੰਦ, ਸੁਣਿਐ ਜੋਗ ਜੁਗਤ ਤਨ ਭੇਦ, ਸੁਣਿਐ ਸ਼ਾਸਤ ਸਿਮਰਤ ਵੇਦ, ਨਾਨਕ ਭਗਤਾਂ ਸਦਾ ਵਿਗਾਸ, ਸੁਣਿਐ ਦੁਖ ਪਾਪ ਕਾ ਨਾਸ, ਨਾਨਕ ਭਗਤਾਂ ਸਦਾ ਵਿਗਾਸ, ਸੁਣਿਐ ਦੁਖ ਪਾਪ ਕਾ ਨਾਸ। ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕਾ ਖਾਲਸਾ, ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕੀ ਫਤਿਹ। ਹਰੀ ਜਸ ਆਪ ਕੀਰਤਨ ਰਾਹੀਂ ਸਰਵਨ ਕਰ ਰਹੇ ਸੀ। ਮਾਨਵਰ ਸ਼੍ਰੀ ਲਛਮਣ ਚੇਲਾ ਰਾਮ ਜੀ ਪਾਸੋਂ ਇੱਕ ਦੌਰ ਸਿੱਖ ਜਗਤ ਵਿੱਚ ਐਸਾ ਲੰਘਿਆ, ਸਿਰਮੌਰ ਕੀਰਤਨੀਏ ਰਬਾਬੀ ਹੁੰਦੇ ਸਨ, ਪ੍ਰਮਾਣਾਂ ਦੇ ਕੀਰਤਨ ਨੂੰ ਜਨਮ ਦਿੱਤਾ ਸੀ ਭਾਈ ਚਾਂਦ ਅਫਜ਼ਾਲ ਨੇ, ਔਰ ਉਹ ਦਰਬਾਰ ਸਾਹਿਬ ਦੇ ਵਿੱਚ ਵੀ ਕੀਰਤਨ ਕਰਦੇ ਸਨ। ਭਾਈ ਮੁਖਤਿਆਰ, ਭਾਈ ਮੋਤੀ, ਔਰ ਇਸ ਤੋਂ ਇਲਾਵਾ ਭਾਈ ਲਾਲ, ਭਾਈ ਸੁੰਦਰ। ਦੇਸ਼ ਦੀ ਵੰਡ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਇਹ ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਰਹਿ ਗਏ, ਔਰ ਇਸੇ ਤਰੀਕੇ ਦੇ ਨਾਲ ਮੈਨੂੰ ਯਾਦ ਹੈ ਲਾਲਾ ਛਬੀਲ ਦਾਸ ਫਰੰਟੀਅਰ ਦੇ ਇਲਾਕੇ ਚ ਗੁਰੂ ਗ੍ਰੰਥ ਸਾਹਿਬ ਜੀ ਦੀ ਕਥਾ ਕਰਦੇ ਹੁੰਦੇ ਸਨ। ਸਿੰਧ ਦੇ ਚ ਕੀਰਤਨ ਜਿੱਥੇ ਭਗਤ ਕੰਵਰ ਰਾਮ ਆਪਣੇ ਢੰਗ ਨਾਲ ਕਰਦੇ ਸਨ, ਉੱਥੇ ਇਹ ਦਾਦਾ ਚੇਲਾ ਰਾਮ ਆਪਣੇ ਢੰਗ ਨਾਲ ਸਿੰਧੀ ਸਮਾਜ ਦੇ ਚ ਔਰ ਪੰਜਾਬੀ ਸੰਗਤਾਂ ਦੇ ਚ ਗੁਰਬਾਣੀ ਦਾ ਹਰ ਜਸ ਕੀਰਤਨ ਕਰਦੇ ਸਨ। ਧੰਨ ਗੁਰੂ ਗ੍ਰੰਥ ਸਾਹਿਬ ਜੀ ਮਹਾਰਾਜ ਦੇ ਚ ਰਾਮਾਨੰਦ ਨੇ, ਪਰਮਾਨੰਦ ਨੇ, ਫਰੀਦ ਨੇ, ਕਬੀਰ ਨੇ, ਔਰ ਗੁਰਦੁਆਰੇ ਦੀ ਸ਼ੋਭਾ ਵੀ ਤਾਂ ਬਣਦੀ ਹੈ। ਇੱਥੇ ਅੱਲਾ ਆਖਣ ਵਾਲੇ ਵੀ ਬੈਠੇ ਹੋਣ, ਇੱਥੇ ਰਾਮ ਅਲਾਪਣ ਵਾਲੇ ਵੀ ਬੈਠੇ ਹੋਣ, ਔਰ ਇੱਥੇ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਦੀ ਧੁਨੀ ਦਾ ਰਸ ਲੈਣ ਵਾਲੇ ਵੀ ਬੈਠੇ ਹੋਣ। ਜਦੇ ਸਾਰੇ ਗੁਰੂ ਗ੍ਰੰਥ ਸਾਹਿਬ ਵਿੱਚ ਬੈਠ ਸਕਦੇ ਨੇ ਤਾਂ ਗੁਰੂ ਗ੍ਰੰਥ ਸਾਹਿਬ ਦੀ ਹਜ਼ੂਰੀ ਵਿੱਚ ਵੀ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦਾ ਇਕੱਠ ਚਾਹੀਦਾ। ਬਦਕਿਸਮਤੀ ਇਹ ਨਵੀਂ ਜਨਰੇਸ਼ਨ ਨੂੰ ਇਸ ਦਾ ਕੁਝ ਪਤਾ ਨਹੀਂ, ਅਤੇ ਪੁਰਾਤਨਤਾ ਨੂੰ ਅਸੀਂ ਪੜ੍ਹਨ ਦੀ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਵੀ ਨਹੀਂ ਕਰਦੇ, ਸਮਝਣ ਦੀ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਵੀ ਨਹੀਂ ਕਰਦੇ। ਜੋ ਅੱਜ ਤੁਸੀਂ ਪ੍ਰਮਾਣਾਂ ਦਾ ਕੀਰਤਨ ਸੁਣਦੇ ਹੋ, ਇਸ ਦੇ ਜਨਮਦਾਤਾ ਨੇ ਭਾਈ ਚਾਂਦ। ਕੁਛ ਬਜ਼ੁਰਗ ਅਜੇ ਵੀ ਮੌਜੂਦ ਨੇ ਜੋ ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ ਜਦ ਭਾਈ ਚਾਂਦ ਕੀਰਤਨ ਕਰਦੇ ਸਨ ਤਾਂ ਕੀਰਤਨ ਦਾ ਰੂਪ ਹੋ ਜਾਂਦੇ ਸਨ। ਭਾਵੇਂ ਮੇਰਾ ਬਚਪਨਾ ਸੀ, ਮੈਂ 10, 11, 12 ਸਾਲ ਦੀ ਉਮਰ ਦੇ ਚ ਉਹ ਜਦ ਡਿਸਟ੍ਰਿਕਟ ਬੰਨੂ ਦੇ ਚ ਆਉਂਦੇ ਸਨ, ਮੈਂ ਸੁਣਦਾ ਸੀ। ਜਿਸ ਦਿਨ ਭਾਈ ਚਾਂਦ ਦਾ ਕੀਰਤਨ ਆਉਂਦਾ ਸੀ, ਗੁਰਦੁਆਰਾ ਭਰਿਆ ਹੁੰਦਾ ਸੀ, ਅੱਧੇ ਕੇਸਾਧਾਰੀ ਸਿੰਘ, ਫਿਰ ਸਹਿਜਦਾਰੀ, ਫਿਰ ਮੁਸਲਮਾਨ, ਮੁਸਲਮਾਨ ਵੀ ਸੁਣਨ ਆਉਂਦੇ ਸਨ ਗੁਰੂ ਨਾਨਕ ਦੀ ਬਾਣੀ। ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦਾ ਇੱਕ ਸਾਂਝਾ ਜਿਹਾ ਸਿਲਸਿਲਾ ਚੱਲ ਰਿਹਾ ਸੀ, ਸਭੇ ਸਾਂਝੀ ਵਾਲ ਸਦਾਇਨ ਤੂੰ ਕਿਸੇ ਨਾ ਦਿਸੇ ਬਾਹਰ ਆ ਜੀਓ। ਜਿਹੜੀ ਸੱਚ ਦੀ ਆਵਾਜ਼ ਗੁਰੂ ਨਾਨਕ ਨੇ ਪੰਜਾਬ ਦੇ ਘਰ ਘਰ ਦੇ ਚ ਗੁੰਜਾਰ ਪਾਈ, ਉਹੀ ਆਵਾਜ਼ ਗੁਰੂ ਨਾਨਕ ਬਨਾਰਸ ਦੇ ਚ ਲੈ ਗਏ, 68 ਤੀਰਥਾਂ ਤੇ ਲੈ ਗਏ, ਉਹੀ ਆਵਾਜ਼ ਗੁਰੂ ਨਾਨਕ ਮੱਕੇ ਮਦੀਨੇ ਲੈ ਗਏ। ਔਰ ਸਾਡੀ ਸਫਲਤਾ, ਸਿੱਖ ਸਮਾਜ ਦੀ ਸਫਲਤਾ ਤਾਂ ਹੋਵੇਗੀ ਕਿ ਅਸੀਂ ਇਸ ਧੁਨ ਨੂੰ ਮੰਦਰਾਂ 'ਚ ਵੀ ਲੈ ਜਾਈਏ, ਮਸਜਿਦਾਂ 'ਚ ਵੀ ਲੈ ਜਾਈਏ, ਔਰ ਸਾਰਾ ਜਗਤ ਮੁਤਾਸਰ ਹੋਵੇ। ਅਜੇ ਤਾਂ ਸਿੱਖ ਵੀ ਟੁੱਟਿਆ ਹੋਇਆ, ਔਰ ਇਹ ਤਾਂ ਹੀ ਹੋ ਸਕਦਾ ਹੈ ਕਿ ਅਸੀਂ ਰਾਮਾਨੰਦ, ਪਰਮਾਨੰਦ, ਫਰੀਦ, ਧੰਨ ਗੁਰੂ ਨਾਨਕ ਦੇਵ ਜੀ ਮਹਾਰਾਜ ਦਾ ਅਗੰਮੀ ਇਹ ਸੰਦੇਸ਼, ਜੋ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਆਪਣਾ ਹੀ ਬੋਲ ਹੈ, ਸਗਲੀ ਜੋਤ
हमारी समया नाना वरन अनेकं, कह नानक सुर भंतर जोगी पार ब्रह्म लेवले एकं। ये जितने वक् वक् वरन ने, भेख ने, धर्म ने, ये मेरी अपनी जोत है, मेरी जोत इना दी जोत मेरी है। सी आत्मा दे तल ते एको आ, शरीर सब दे अलग अलग ने, थोड़े जिया मन भी अलग अलग ने। मन दा किसे नाल मेल हो सकता है, विचार किसे नाल मिल सकते हैं। तन ते सारिया दे अलग अलग ने, हर एक दा अलग अलग। किधरे किधरे मन किसे नाल मिल सकता है, मन दी सांझ परिवार नाल बन सकती है, किसी मित्र नाल बन सकती है, पड़ोसी नाल बन सकती है, किसी नाल भी बन सकती है। पर मन दा मेल भी सारिया नाल नहीं आता, पर आत्मा ते सारिया दी इको है। इंज कह लो, तन सारिया दे अपने अपने, मन सारिया दे अपने अपने, आत्मा सारिया दी इको ही है। और जद कोई आत्मा दे तल ते जीण लग पैंदा है, उहदी पहली पहचान समदृष्ट हो जांदा है। ये पहली पहचान है। और इस तरह का संदेश सारी दुनिया नू दिता जा सके, केंद्र केवल गुरु ग्रंथ साहब जी महाराज ने। इस तरह का होर कोई केंद्र भी नहीं है। सिर्फ अल्लाह की धुन गूंजती है गुस्ताखी माफ इस्लामी धर्म ग्रंथां च। सिर्फ राम की धुनी गूंजती है सनातनी मत दे ग्रंथां च। केवल इको ही महान ज्ञान दे सागर ने गुरु ग्रंथ साहब जी महाराज। गुरु गुरु गुर करमन मोर, गुरु की धुनी गूंजती है, राम की धुनी गूंजती है, अल्लाह का भी आलाप चलता है। पूजा पाठ की भी गल है, नमाज की भी महिमा। बेनमाजा कुत्तिया ए ना भली रीत, कदी चल ना आया पंजे वक्त मसीद। इतने शब्द मैं इस वास्ते लए ने कि सानू अपना पिछोकड़ वेखना चाहिए और गुरु नानक का सिद्धांत, ताकि असी गुरु ग्रंथ साहब का संदेश सारी दुनिया च लै जा सकी। खैर, धन्यवाद कर दिता है महान कीर्तनिया का। और ये गाहे बगाहे देश देश प्रदेश देश मिलते रहेंगे ने, उद्दम है इन्हों का। थानू हरिजस सरवन कराया। आइए हूँ जो चल रही है लड़ीवार कथा, पिछले साल तो आरंभ की थी सी, थोड़े कहे मुताबक अज ये सुनिए दियां पौड़ियां आरंभ हो रही ने। और इस दे मूल पंक्ति ए है, नानक भगतां सदा विगास। भगतां दे मन दे सदा खेड़ा रहिंदा है, कोई फुल भी सदा खिड़िया नहीं रहिंदा। ये भी मैर्स करते हैं, कोई खुशी भी किसे कोल सदा नहीं आउंदी, हासे भी सदा नहीं आउंदे ने। वक्ती हासा आउंदा है फिर रोना ही आउंदा है, वक्ती सुख आउंदे ने फिर दुख ही आउंदा है, वक्ती दिन नूं फुल खिड़ गए ने रात नूं मुरझा गए ने। सदीवी खेड़ा किधरे भी नहीं है। पर महाराज कहिंदे नानक भगतां सदा विगास, भगतां कोल सदीवी खेड़ा है। या इंज कह लो, जिस कोल सदीवी खेड़ा है ओही भगत है, दूजा भगत भी नहीं है। इंज कह लो, ऐसा खेड़ा है सोने दे सिंघासन ते बैठा है, खिड़िया होया है, प्रतत्ती तवी ते बैठा है, खिड़िया होया है। उपर चौर हो रही है, खिड़िया होया है, पर कोई जला तलवार नाल गर्दन अलग कर रहा है, खिड़िया होया है। जिस तरह गुरु ने अपना स्वरूप पेश किया, नक्शे कदम ते चल के सिख भी उस तरह होए, जैसे कि भाई मनी सिंह का उदाहरण, पैरां दे बंद कटे, हथां दे बंद कटे, गर्दन दी वारी आई ते भाई मनी सिंह कहिंदन जलाद ऐ सिर्फ दो पौड़ियां रहिंदियां पढ़ लैण दे जपजी साहब दियां, कट दई गर्दन। पाठ कर रहे सन भाई साहब, पाठ दा रूप होए सन, ये दो पौड़ियां पढ़ लैण दे।
जलाद कहिंदा नहीं इस तरह की मैनू आ गया नहीं है, मैं तो बिना रुकिया सारा काम करना है। तलवार चलाई गर्दन अलग कर दिती। कवि संतोख सिंह जी कहिंदे ने रोम रोम दे चों जपजी साहब दे पाठ की आवाज जा रही सी, पाठ की समाप्ति हुई भाई साहब जी दे प्राणा दा अंत होया। गुरुमुख रोम रोम हर दयावे सदीवी खेड़ा है। चाहे कोई सत्कार कर रहा है खिड़िया होया, किसी ने तिस्कार कर दिता है खिड़िया होया, नफा हो गया है खिड़िया होया है, पर नुकसान हो गया खिड़िया होया है। मनुख दा खेड़ा किसी हद तक बंधन दे चे स्वतंत्र नहीं है। नफा होवेगा ते वक्ति खिड़ सकदा है, नुकसान दे चे नहीं खिड़ सकदा। इज्जत मिली वक्ती तौर ते खिड़ सकदा है, बेइज्जती दे चे नहीं खिड़ सकदा। हर हालत दे चे जिस कोल विकास ही विकास है, खेड़ा ही खेड़ा है। महाराज कहते हैं ओई भगत है, तो मैं फिर दोहरा दें, भगतां कोल सदीवी खेड़ा है या जो सदीवी खिड़िया होया ओही भगत है, दूसरा भगत नहीं है। नानक भगतां सदा विगास। पर इस सदीवी विगास उन्हानु प्राप्त किस तरह होंदा है? सुनिए दुख पाप का नाश। दुख ते पाप दोहां दा जिक्र कट्ठा क्यों कीता है? क्योंकि दुख दा बीज है पाप। मैं फिर दोहरावां, दुख दा बीज है पाप। सारे दुख पाप तो पैदा होंदे ने। ते फिर इत्थे प्रश्न पैदा होवेगा, पाप की है? वास्तविक पाप की है? हुण इह ते अजे तक भी मैनूं पूरी समझ नहीं, और ऐसा मेरा अपना अनुभव ही है। अगर एक क्लास दे च भी कोई विद्यार्थी बैठे ने तो सारे एक स्टेज दे नहीं आउणगे। जे पंजवीं च बैठे ने, अठवीं च बैठे ने, दसवीं च बैठे ने, वो सारे विद्यार्थी भी एक स्टेज दे नहीं आउणगे। मानसिक स्टेज उन्हां दी सारिआं दी अगे अगे होवेगी। भावें एक क्लास दे च बैठे ने पर मानसिक तल ते जरूर अगे पिछे होणगे। एक क्लास दे च भावें एक ही संगत दे च बैठे ने सारे, श्रोतियां दी मानसिक स्टेज हर एक दी अलग अलग होवेगी, हर एक दी अलग अलग। कोई अगे होवेगा, बहुत अगे होवेगा, कोई मध्य च होवेगा, कोई बिल्कुल पछड़े हुए होवेगा, कोई बिल्कुल पिछे होवेगा। पाप की है? वास्तविक पाप की है? ईसा जो ईसाइयां दा रैबरी पुरुष है, शौक नाल शराब पी लेंदा सी। दीन इस्लाम दा जन्मदाता मुहम्मद उठदा मांस भी शौक नाल खा लेंदे सन, गऊ दा ते खांदे सन। स्वामी राम कृष्ण परमहंस, हरे रामा हरे कृष्ण मिशन जिन्हां दा अज सारे यूरोप देश भी फैलिया, इधर अमेरिका ते कैनेडा दे विच भी, ये बिना मछली तो चावल खांदे ही नहीं सन बंगाली। इक्को ही है द्रौपदी ते उदे पति पंज ने इतिहास देश देवी बनी हुई है। इतिहास उसनू देवी कहिंदा है, देवी है। पति पंज ने, पंचाली है, पांडवों की पत्नी है, पंचाली देवी है। किसी ने उसनु पतिता नहीं आख्या, कुलक्षणी नहीं आख्या। इस्लाम दे च इजाजत है एक पुरुष दियां चार पत्नियां हो सकदियां ने, और उसनु कतई कोई काफर नहीं कहिंदा भी चार औरतां ने इह काफर होवेगा। नहीं, कोई काफर नहीं, वो मुसलमान है, वो दीनदार है। तो फिर किसनों पाप आखोगे? पुन की है, पाप की है? किसनों पुन आखोगे, पाप की है? हर मजहब देच, हर धर्म देच अपनी अपनी गल है,
अपनी अपनी खेड है। किसी वक्त भारत विच स्वयंवर समाजिक क्रिया सी और धर्म दी दुनिया च भी काबले कबूल सी। स्वयंवर स्वयंवर खुद वर चुनना, आप वर चुनना। बच्चियां अपना वर खुद चुन दियां सन, मां बाप नहीं चुन दे सन। यूरोप ते अमेरिका ने जिसनों अज अपनाया है, जिस रसम नो, ए भारत विच पहले फेल हो चुकी है, हजारां साल पहले फेल हो चुकी है। स्वयंवर बच्ची अपना वर खुद चुने, मां बाप क्यों चुनन? जिंदगी कटनी है बच्ची ने, वो अपना वर खुद चुने। खुल सी, आजादी सी, इसनों स्वयंवर कहते सन। स्वयंवर खुद वर चुनना है, आप वर चुनना है। मां बाप क्यों चुनन, समाज क्यों चुने? बच्ची अपना वर खुद चुनेगी। सहजे सहजे इस खुलदा नतीजा यह होया, फोके जज्बियां दे तहत बच्ची वर चुन लेंदी सी, निभदी नहीं सी। रिश्ते टुटदे सन, बच्चे रुलदे सन। जो दुखांत अज यूरोप ते अमेरिका भोग रहा है, ये पहले भारत भोग चुके है। ये भी मैं अर्ज कर चुके हैं। जब भारत सोने दी चिड़िया सी, ते सारी दुनिया दे लोग धन कमाण लई भी हिंदुस्तान ही जांदे सन, अफगानी जांदे सन, ईरानी जांदे सन, अरब जांदा सी, डच गए, पुर्तगेज गए, मंगोल गए, फ्रेंच गए, फिर बाद विच अंग्रेज भी व्यापारी बन के व्यापार करन लई गए। सारियां दी निगाह दा केंद्र हिंदुस्तान, सोने दी चिड़िया। दौलत नाल माला माल देश सी उस जमाने सब दा शिखर। दुनिया दा व्यापारी, दुनिया दा राजनैतिक, दुनिया दा कलाकार हिंदुस्तान दी तरफ जांदा सी। यही कारण है कि प्राचीन कला लईए हिंदुस्तान दी ते शिखर ते पहुंची हुई है। संग तराशी, चित्रकला, संगीत दी कला हैरानगी है। सारा दिमाग उत्थे इकट्ठा हो गया सी, सोने दी चिड़िया सी। सहजे सहजे जो व्यापारी बन के गए, राजनैतिक बन के गए, काबज हो गए, देशवासियों नू गुलाम कर दिता। ते देशवासियों दी धन देच कोई बहुती रुचि भी नहीं रह गई सी। जैसे कहने ना, मच्छी पत्थर नू चट के मुड़दी है, वो मुड़ पै सन। राजकुमार जोगी बनन लग पै सन। कहिंदे सन नहीं, देख लिया धन धर्म चाहिदा है, देख लेने पदार्थ परमात्मा चाहिदा है, देख लिया संसार निरंकार चाहिदा है। राजियां दे लड़के भी स्मारक ते चलदे सन। और इस तरीके नाल धर्म दी दुनिया उथे पैदा हुई, संसार देख लिया सी रज के। ते संसार तो बेफिक्र होए तो होया कि गुलाम हो गए, व्यापारी जो गए मालिक बन गए, राजनैतिक जो गए मालिक बन गए। फिर लुटेरियां नू भी खुल मिल गई, बाबर जैसियां नू, दुरानी जैसियां नू। देश गुलाम होया। जब देश संपन्न सी, सोने दी चिड़िया सी, उत्थे उस वक्त ए रस्मां पर चलत होईयां, और वाकई सुखियारे समाज दे च सब कुछ हो जांदा है। समाज सुखियारा हो गया सी, बहुत संपन्न हो गया सी, अमीर हो गया सी। स्वयंवर बच्ची अपना वर खुद चुने, मां बाप क्यों चुनन? जिंदगी कटनी है बच्ची ने, मां बाप ने थोड़ी कटनी। उन्होंने कट ली जिस तरह कट ली, अगों बच्ची ने कटनी, अपना वर खुद चुने। सीता भी अपना वर खुद चुनदी सी। रावण दी बहन स्वरूप नखा घर दी इजाजत तो बिना वरमाला पहनांदी है लक्ष्मण नो। स्वयंवर ए गल वखरी है, लक्ष्मण ने ठुकरा दिता। उन्हें आख्या नहीं, एक ते मैं बनवास कट रहा 14 साल का, पिरा देना करो निकले सन।
दूसरा ता जिंदगी व्याह ना करन दा मैं प्रण कीता है, तू ये वरमाला मैनू ना पहना। इसका मतलब है इतने वड्डे राजे दी बहन लंकेश वो अपना वर खुद चुनदी है, भरा नू दसे बिना, मां बाप नू दसे बिना, और कोई इल्जाम नहीं। ये इतिहासक स्त्रियां ने हर बच्ची अपना वर खुद चुन दी सी। जैसे असी कहिंदे आ धन गुरु अमरदास जी दे लंगर दी पंगत देच अकबर भी आके बैठा। हजारां सिंह रोज बैठते सन, हजारां भगत रोज बैठते सन, पर चूंकि अकबर इतिहासक मनुख है इसका जिक्र करना पैंदा है। अकबर तवारीखी इंसान है इसका जिक्र करना पैंदा है, वरना हजारां लोग रोज आंदे सन। तो द्रौपदी का जिक्र, सीता का जिक्र, मदोदरी का जिक्र, स्वरूप नखा का जिक्र, क्योंकि इतिहासक स्त्रियां ने। स्वयंवर सी ये प्रथा फेल हो गई। बच्ची भावक होंदी है और स्त्री के अंदर भावना उंज भी प्रधान होंदी है, विश्वास भरोसा बहुत प्रधान होंदा है। भावकता वस हो के भरोसा कर लेंदी सी, वरमाला पहना देंदी सी, अगों रिश्ते निभदे ने सन, टुट जांदे सन, बच्चे रुलदे सन। समाज ने फैसला कीता ए रस्म बंद हुण नहीं। जिहड़ी बच्ची खुद वर चुनेगी वो कलंकित होवेगी, समाज उसनू दोषी ठहराएगा। तो हिंदुस्तान की प्रथा बन गई वो बच्ची बदचलन है, क्योंकि उसने समाज का कानून तोड़ दिता। पर कल तक तो ऐसी गल नहीं सी, कल तक तो स्वयं वर खुद वर चुन दी है द्रौपदी, वर चुन दी है सीता, वर चुन दी है स्वरूप नखा, उन्होंने तो कोई इल्जाम नहीं। कल तक जो पुन सी अज पाप किस तरह हो गया, समाज दियां रसनमां ने इनू पाप पुन दे च नहीं लेना। ये भी मैं अर्ज करा, कुछ खान पान दे आधार नूं पाप पुन दे च लिया तो फिर ईसा ते मुहम्मद साहब नूं असी स्वर्ग दे च नहीं मन सकते, खुदा नाल जुड़ियां हुई आत्मावां नहीं मन सकते। ये भी मैं अर्ज करदे आ, अपने अपने ढंग ने, अपने अपने तौर तरीके ने। और मैं ते इशारतन इतना ही कह सकदा हां, धन गुरु नानक देव जी महाराज कहिंदे ने, बाबा होर खाणा खुशी खुआर, केड़ा खाणा जित खा दे तन पीड़िए, मन में चले विकार। सनातन मत दे कुछ साधु दुध भी नहीं पींदे, कहिंदे लिक्विड मास है, खून चो बनदा है, मास दा तत्त है, निचोड़ है, नहीं पींदे। ये भी मैं अर्ज करदे हां, अलवर समागम देच मंदसौर तो दो साल पहले दो तीन संत आए सनातन मत दे, दूध पीण तो भी इनकारी। कहन लगे नहीं, चाह पीनी है पर कावा दूध ना पायो। बाद च पता चले दूध नू हाथ भी नहीं लांदे, कहिंदे मास है, लिक्विड मास है, ठोस मास नहीं है, सॉलिड नहीं है, लिक्विड है, मास है, असी नहीं पींदे। कहिंदे कुछ मास ऐसा है खाया जांदा है, कुछ मास ऐसा है पीता जांदा है। उन्हां दी अपनी व्याख्या, उन्हां दे अपने ढंग, उन्हां दे अपने तौर तरीके। खैर की पाप है, की पुन है, किस तरह लोग है। जिस कर्म तो किसी मनुख नूं चोट पहुंचे और उसका मन दुख नाल पीड़ित हो जाए, किसी की इज्जत नूं चोट पहुंचाई जा सकती है बेइज्जती करके, असमत नूं चोट पहुंचाई जा सकती है, किसी के तन नूं चोट पहुंचाई जा सकती है, किसी की धन संपदा नूं चोट पहुंचाई जा सकती है, किसे दी इज्जत माण मर्यादा नूं चोट पहुंचाई जा सकती है। और चोट किसे थां ते भी पहुंचाओ मन ते दुखी होवेगा,
किसी की धार्मिक भावनावां नूं चोट पहुंचाई जा सकती है। बस यही पाप है, इस चो दुख पैदा होता है। जब मेरे किसी कर्म नाल अगला रोया है, दुखी होया है, ये दुख पलट के वापस आएगा, लाजमी आएगा। और जिन्ने चिर तक पाप ना मिटन, दुख नहीं मिटते। पाप दी छाप ना मिटे, कीते हुए पापा दी छाप ना मिटे, तां भी दुख नहीं मिटते। पाप मिट गए ने, पहचान की होवेगी। वाहिगुरु वाहिगुरु आखदिया कतई कीते पाप चेते ना आवन, मिट गए ने, दुल गए ने, ये पहचान है। बाणी पढ़दिया कीते कर्म चेते आ रहे ने, नहीं दुले, बस ये पहचान है। वाहिगुरु वाहिगुरु जपदिया जिन्हां जिन्हां नूं चोट पहुंचाई गई याद आउंदे ने, नहीं दुले, अजे नहीं मिटे। ये भी मैं अर्ज़ करते हैं, किसी को पुछण की लोड़ नहीं, मेरे पाप धुल गए ने कि नहीं, किते पाप याद आ रहे तो अजे लिखे पे ने, नहीं धुले, नहीं मिटे, लिखे पे ने तख्ती ते। पर वाहिगुरु आखदे हां वाहिगुरु याद आउंदा है, तो वाहिगुरु की याद ने पाप धो देते ने, मिटा देते ने, मिट गए ने। हुण कुछ भी कीता होया याद नहीं आउंदा, हुण सिर्फ वाहिगुरु आखदे हां तो वाहिगुरु याद आउंदा है, हुण बाणी पढ़दे हां तो परमात्मा ही याद आउंदा है, अकाल पुरख ही याद आउंदा है। मिट गए ने, दुल गए ने सारे, ये पहचान है। महाराज कहिंदे नानक भगतां सदा विगास, भगतां दे मन दे सदीवी खेड़ा है, सदीवी विगास है, हर वक्त दा खेड़ा। क्यों? सुनिए दुख पाप का नाश, परमात्मा दा नाम सुनदिया ही पाप नाश हो गया, उहदे नाल दुख नाश हो गया। दुखी मनुख खिड़िया होया नहीं रह सकता, पापी मनुख खिड़िया होया नहीं रह सकता, पापी ते कुरलाएगा। ये भी मैं अर्ज करते हैं, हिरदे विच पाप की छाप है तो कोई ना कोई दुख पैदा होंदे रहणगे, ते जद कोई ना कोई दुख पैदा हो किस तरह खिड़ेगा, किवें खिड़ेगा, खिड़ा कित्थों। अक्सर मनुख मुरझाए हुए मिलते हैं, क्योंकि दुख दियां दो रूपां ने, दो रूप ने, ये तन विच रोग बन के प्रगट आउंदा है, मन विच सोग बन के प्रगट आउंदा है, दो रूप ने दुख दे। और मैं फिर दोहरा दें, क्योंकि मैं खुद भी एक मरीज बंदा शरीरक तौर पर, एक किधर ऐसा ना सोच लेना कि मैं किसी नूं चोट पहुंचाने वास्ते कह रहा, नहीं, गुरबाणी दी विचार जो अनुभव थोड़े सामने रख रहे हैं। दुख मन विच सोग बन के प्रगट आउंदा है, तन विच रोग बन के प्रगट आउंदा है। ते हुण देखिए किस दे मन विच सोग है, किस दे तन विच रोग है, और मनुख किन्ने क रोगी ने। महाराज दी बाणी कहिंदी है, जो जो दीसे सो सो रोगी, सारे ही रोगी ने, सब रोगी ने। हैरानगी आउंदी है, जो जो दीसे सो सो रोगी, सारे रोगी ने। चलो तन दे तल ते रोगी ना होए तो मन दे तल ते सोगी होणगे, चिंता च होणगे, तनाव दे च होणगे, बेचैन होणगे, परेशान होणगे। अगर कोई कहिंदा है मेरे तन दे च रोग भी नहीं, मेरे मन दे च सोग भी नहीं, गुस्ताखी माफ, झूठ बोलता है, बिल्कुल झूठ बोलता है। ये भी मैं अर्ज करते हैं, हो सकता इस विचार नाल थोड़ी सहमति होवे, भावे ना होवे, तो गुरु दी मोर मैं पहले ला देती है, जो जो दीसे सो सो रोगी, क्योंकि गुरु दे सारे नाल ही कह सकते हैं, उंज नहीं, सब रोगी ने। कोई ऐसा मन नहीं जो रोगी ना होवे, तो मन दा रोग की है, सोग, तन दा रोग कोई बीमारी। और गुरवाणी नूं पुछिए, महाराज किन्ने हैं,
रोगी ने, औसत किन्ने रोगी ने, 100 दे च किन्ने क रोगी ने, 10 रोगी ने, 20 रोगी ने, 30 रोगी ने, 40% रोगी ने। महाराज कहते नहीं, जो जो दिसे सो सो रोगी, रोग रहत मेरा सतगुरु जोगी। अगर करोड़ां दे पिछे कोई एक अद मनुख तन करके भी स्वस्थ है ते मन करके भी आनंद ते कोई गिनती है? ये तो कोई गिनती नहीं, ये तो कोई गिनती नहीं। हजार बूटे मैं अंबां दे लावां ते सिर्फ एक फली बहुत होवे, बाकी सारे सुख सड़ जान, ये तो माली दी कामयाबी नहीं, ये तो कोई बाग दी महिमा नहीं। 999 ते सुख गए ने, कुमला गए ने, एक नूं फल लगे ने, एक फली बहुत होया। तो कहा जा सकता है ये जिहड़ा एक फली बहुत होया ये गैर सुभावक है। इस वास्ते भगतां दे आनंद ते खेड़े नूं देख के प्राचीन जमाने ते हुण भी कह दिता जांदा कोई पागल ही लगदे ने, पागल ही लगदे ने। नुकसान हो गया ते खिड़े होए ने, बेइज्जती हो गई ते खिड़े होए ने। अकाली कौर सिंह मैनू चंगी तरह याद, कश्मीर दे श्रीनगर गुरुद्वारे सिंह सभा च कथा करके बाहर आए ने, किसी ने करारियां तीन चार गालां कढ़ियां। उन्हां दे नाल रहण वाले संत फकीर सिंह ने मैनू दस्या, काफ़ी लंबे समय तक श्री गुरु सिंह सभा कीर्तन भी करते रहे जम्मू दे च, वो कीर्तन भी करते रहे। तीन चार गालां बड़ियां करारियां कढ़ियां, माड़ियां मोटियां ने, क्योंकि कथा च कुछ ऐसे विचार कहे जो उन्हां दे अनुकूल नहीं सन, नहीं सन, आपे तो बाहर हो गए, जबत ना कर सके। करारियां चार गालां कढ़ दित्तियां ते झोली अड के खड़े हो गए ते हसदियां होया कहण लगे कोई होर गप्पा, गुरमुख पै रहा कोई होर गप्पा है ते वह भी पा दे। तो कहण लगा महापुरखो मैं थानू गालां कढ़ियां ने, ते अकाली कौर सिंह जिन्हां ने गुरु ग्रंथ साहिब जी महाराज दा तत्करा लिखिया है, कहण लगे कौर सिंह मर गया जिथे तक दुनिया दियां गालां पहुंचदियां सन, मैनू गाल कढ़नी सी ते कम से कम 5-7 साल पहले कढ़दा, मेरे तक पहुंचनी सी हुण नहीं पहुंचदी, हुण तू कढ़ पिया। मैनू गाल ही कढ़नी सी ते 5-7 साल पहले मिलना सी मैनू, हुण नहीं। हुण ते असी उस दुनिया दे मालिक हाँ, उत्थे रहिंदे हां जिथे तेरियां गालां पहुंचदियां नहीं ते जिहड़ी चीज़ मेरे तक पहुंची नहीं ते मैं तैनू की जवाब दें, मेरे तक नहीं पहुंची। ऐसे भी लोग ने, निक्की जिहा गल कोई कह देंदा है, अगला कहिंदा है मैं गुरुद्वारे ही नहीं आना, कल तो आना ही नहीं। बथेरे लोगों को मैं इस तरह सुन लैंदा, नहीं जी उत्थे इन्नी गल आख दित्ती गई है। मैं कह हद हो गई, घर दे च माड़ी मोटी गल हो जाए तू कहिंदा मैं अज घर नहीं जाना, छोड़ देंगा घर, घर ते तू चला जाना। भावें पुत्र ने कुछ ऐसी वैसी गल आख दित्ती है, पत्नी ने आख दित्ती है, पति ने आख दित्ती है, मां बाप ने आख दित्ती है, तू इंज ते नहीं कहिंदा अज मैं घर नहीं जाना। एक गल जे तेरी समझ च नहीं आई ते आखी गई है तो हुण तू आखें मैं कल तो गुरुद्वारे ही नहीं जाना, गल स्पष्ट हो गई, गुरुद्वारा तू छोड़ना चाहता सी, भाना तेनू चाहीदा सी, मिल गया, वो मिल गया तेन, गल इतनी है, हकीकत है। मैं इस करा अगर एक करोड़ दे पिछे कोई 2-4 मनुख ऐसे ने मन दे तरल ते आनंदित ने ते तन दे तल ते स्वस्थ ने, तो ये कोई गिनती नहीं है, बहुत वड्डी गिनती नहीं है। कोटन में नानक को नारायण जय जी, करोड़ां च कोई इक्कत, करोड़ां च। जन नानक कोटन में किन्हु गुरमुख होए पछाना, कोई करोड़ां च इक्कत गुरमुख,
ਜਿਸ ਨੂੰ ਪਹਿਚਾਣ ਹੋਈ ਹੈ, ਸਮਝ ਹੋਈ ਹੈ ਅਤੇ ਜਿਸਦੇ ਹਿਰਦੇ 'ਚ ਪ੍ਰਭੂ ਹੈ, ਜਿਸ ਦੇ ਦੁੱਖ ਅਤੇ ਪਾਪ ਨਾਸ ਹੋ ਗਏ, ਜੋ ਤਨ ਦੇ ਤਲ 'ਤੇ ਸਵਸਥ ਹੈ ਅਤੇ ਮਨ ਦੇ ਤਲ 'ਤੇ ਆਨੰਦ ਹੈ। ਮਹਾਰਾਜ ਕਹਿੰਦੇ ਰੋਗ ਸੋਗ ਦੁੱਖ ਜਰਾ ਮਰਾ ਹਰ ਜਨੇ ਨਹੀਂ ਨਿਕਟਾਣੀ। ਬੜੇ ਬੜੇ ਸੰਤ ਮੈਂ ਦੇਖੇ ਨੇ, ਮੈਂ ਅਰਜ਼ ਕਰਾਂ, ਅਸਾਧ ਰੋਗ ਦੇ 'ਚ ਗ੍ਰਸੇ ਹੋਏ, ਸੋਗ ਚਿੰਤਾ ਦੇ 'ਚ ਫਸੇ, ਹੁਣ ਜਗਤ ਦਾ ਸਮਾਧਾਨ ਲੱਭਦੇ ਨੇ, ਇਹ ਵੀ ਮੈਂ ਅਰਜ਼ ਕਰਦੇ ਹਾਂ। ਪਰ ਤੁਹਾਡੀ ਸ਼ਰਧਾ ਬਿਲਕੁਲ ਅਸ਼ਰਧਾ ਨਾ ਹੋ ਜਾਏ, ਥੋੜ੍ਹਾ ਕਾਰਨ ਵੀ ਦੱਸਦੇ ਹਾਂ। ਜਿਸ ਮਨੁੱਖ ਦਾ ਲੇਖਾ ਇਸੇ ਜਨਮ ਦੇ 'ਚ ਨਿਬੜਨਾ ਹੋਵੇ ਨਾ, ਨਿਬੜਦਾ। ਨਾਨਕ ਜਿਨ ਕੋ ਸਤਿਗੁਰੂ ਮਿਲਿਆ ਤਿਨਕਾ ਲੇਖਾ ਨਿਬੜਿਆ। ਗੱਲ ਖਤਮ। ਸਾਡਾ ਅਗਲਾ ਜਨਮ ਨਹੀਂ ਹੋਵੇਗਾ ਇਸ ਤੋਂ, ਇਹ ਪੰਕਤੀ ਦੀਆਂ ਇਹ ਵਿਚਾਰਾਂ ਨੇ। ਧਰਮ ਰਾਏ ਦਰ ਕਾਗਜ਼ ਫਾਰੇ ਜਨ ਨਾਨਕ ਲੇਖਾ ਸਮਝਾ। ਸਾਡੇ ਉਹ ਕਾਗਜ਼ ਫਾੜ ਦਿੱਤੇ ਗਏ ਨੇ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਦੇ ਮੁਤਾਬਕ ਅਗਲਾ ਜਨਮ ਚੱਲਦਾ ਸੀ। ਗੱਲ ਖਤਮ। ਸੂਖਸ਼ਮ ਸਰੀਰ ਮਿਟ ਗਿਆ, ਕਰਮਾਂ ਦਾ ਢਾਂਚਾ ਟੁੱਟ ਗਿਆ। ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦੇ ਮਨੁੱਖ ਵੀ ਮਹਾਨ ਰੋਗੀ ਦੇਖੇ ਗਏ ਨੇ। ਸੰਤ ਬਾਬਾ ਅਤਰ ਸਿੰਘ ਦੀ ਸੱਜੀ ਲੱਤ ਗਲ ਗਈ ਸੀ, ਸੱਜਾ ਪੈਰ। ਭਰੀ ਸੰਗਤ ਵਿੱਚ ਬਿਠੰਡ 'ਚ ਸੱਪ ਨੇ ਡੰਗ ਮਾਰਿਆ ਸੀ। ਸੰਗਤ ਦੇ 'ਚ ਸੱਪ ਆਇਆ, ਡੰਗ ਮਾਰ ਕੇ ਨੱਸਿਆ, ਫਿਰ ਸੰਗਤਾਂ ਨੂੰ ਵੀ ਦਿਖਾਈ ਦਿੱਤਾ, ਬਾਬਾ ਜੀ ਨੂੰ ਵੀ ਦਿਖਾਈ ਦਿੱਤਾ। ਦੋ ਬੰਦੇ ਲਾਠੀਆਂ ਲੈ ਕੇ ਭਜੇ, ਰੋਕਿਆ ਸੰਤ ਨੇ। ਬਾਬਾ ਅਤਰ ਸਿੰਘ ਕਹਿਣ ਲੱਗੇ, ਇੱਕ ਕਰਜ਼ਾ 'ਤੇ ਨਿਬੜ ਗਿਆ, ਹੁਣ ਮਾਰ ਕੇ ਫਿਰ ਮੇਰੇ 'ਤੇ ਕਰਜ਼ਾ ਚਾੜਨਾ, ਇੱਕ ਕਰਜ਼ਾ ਨਿਬੜ ਗਿਆ ਸਾਡਾ। ਗੱਲ ਖਤਮ। ਔਰ ਇਹੀ ਤਾਂ ਕਰਜ਼ਾ ਰਹਿੰਦਾ ਸੀ ਸਾਡਾ, ਨਿਬੜ ਗਿਆ। ਹੁਣ ਇਹ ਅਕਾਲ ਪੁਰਖ ਦੀ ਖੇਡ, ਅਕਾਲ ਪੁਰਖ ਜਾਣੇ। ਇਲਾਜ ਵੀ ਬੜਾ ਹੋਇਆ, ਲੱਤ ਠੀਕ ਨਹੀਂ ਹੋਈ ਸੀ। ਔਰ ਬਾਬਾ ਅਤਰ ਸਿੰਘ ਕਹਿੰਦੇ ਰਹੇ, ਨਹੀਂ ਇਹਨੂੰ ਭੋਗ ਲੈਣ ਦਿਓ, ਇਹ ਚਲੇਗਾ। 3 ਸਾਲ ਹੋਏ ਨੇ, ਸਵਾਮੀ ਕ੍ਰਿਸ਼ਨਾਨੰਦ ਗੁਜ਼ਰੇ ਨੇ, ਮਹਿਰਿਸ਼ੀ ਰਮਨ ਗੁਜ਼ਰੇ ਨੇ, ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਦੀ ਬੜੀ ਪ੍ਰਤਿਸ਼ਠਾ ਅਤੇ ਬੜੀ ਗੱਲ ਅਤੇ ਹਿੰਦੂ ਜਗਤ ਕਹਿੰਦਾ ਸੀ, ਬ੍ਰਹਮ ਗਿਆਨੀ ਨੇ। ਕੰਠ ਦਾ ਕੈਂਸਰ ਸੀ, ਗਲੇ ਦੇ 'ਚ ਕੈਂਸਰ ਸੀ। ਹਰੇ ਰਾਮਾ ਹਰੇ ਕ੍ਰਿਸ਼ਨਾ, ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਦਾ ਇਹ ਪੰਥ ਸਾਰੀ ਦੁਨੀਆ ਚੱਲਿਆ ਇਸ ਵਕਤ, ਬੜੇ ਮਸਤ ਹੋ ਕੇ ਕਈ ਗੀਤ ਗਾਉਂਦੇ ਨੇ। 3 ਸਾਲ ਕੰਠ ਦਾ ਕੈਂਸਰ ਸੀ, ਗਲੇ ਦੇ 'ਚ ਕੈਂਸਰ ਸੀ, ਗਲਾ ਸੁੱਜ ਗਿਆ ਸੀ, ਜ਼ਖਮ ਬਾਹਰ ਵੀ ਝੜਨ ਲੱਗ ਪਏ ਸਨ। ਹੈਰਾਨਗੀ ਹੋ ਜਾਂਦੀ ਹੈ। ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦੇ ਕੁਛ ਹੋਰ ਵੀ ਮੈਂ ਰਸਕ ਪੁਰਸ਼ ਦੇਖੇ ਨੇ, ਜੁੜੀਆਂ ਹੋਈਆਂ ਆਤਮਾਵਾਂ ਦੇਖੀਆਂ ਨੇ। ਇਹ ਕੀ ਹੈ, ਇਸ ਨੂੰ ਮੈਂ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਉਦਾਹਰਣ ਦੇਣਾ ਹੁੰਦਾ, ਪਤਾ ਨਹੀਂ ਤੁਹਾਡੀ ਤਸੱਲੀ ਹੋਵੇਗੀ ਕਿ ਨਹੀਂ। ਇੱਕ ਏਕੜ ਦਾ ਸਰੋਵਰ ਹੈ, ਉਸਦੇ 'ਚ ਪਾਣੀ ਹੈ ਔਰ ਉਹ 5 ਫੁੱਟ ਗਹਿਰਾ ਹੈ, ਔਰ 1 ਏਕੜ ਜ਼ਮੀਨ ਹੈ, ਇੰਝ ਕਹਿ ਲਓ 5000 ਗਜ਼ ਹਿੰਦੁਸਤਾਨੀ ਨਾਪਤੋਲ ਦੇ ਮੁਤਾਬਕ, 5000 ਵਰਗ ਗਜ਼ ਜ਼ਮੀਨ ਹੈ, ਸਰੋਵਰ ਹੈ ਇਤਨਾ ਵੱਡਾ, ਔਰ ਸਰੋਵਰ ਦੀ ਗਹਿਰਾਈ ਹੈ 5 ਫੁੱਟ। ਹੁਣ ਇਹ 5000 ਗਜ਼ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜੋ ਸਰੋਵਰ ਹੈ, ਇਹਨੂੰ ਹੁਣ 500 ਗਜ਼ ਦੇ 'ਚ ਕਰਨਾ ਹੈ, ਇਹ ਸਾਰਾ ਪਾਣੀ 500 ਗਜ਼ ਦੇ 'ਚ ਲਿਆਉਣਾ ਹੈ, 500 ਵਰਗ ਗਜ਼। ਪਹਿਲੇ 5000 ਸੀ, ਹੁਣ 500, ਤੋ ਗਹਿਰਾਈ ਤੇ ਵੱਧ ਜਾਏਗੀ। ਹੁਣ ਉਸ ਹਿਸਾਬ ਨਾਲ ਤੁਸੀਂ ਖੁਦ ਅੰਦਾਜ਼ਾ ਲਗਾਓ, ਉਹ ਕਿਤਨਾ ਡੂੰਘਾ ਹੋ ਜਾਏਗਾ ਪਾਣੀ, ਉੱਥੇ ਡੂੰਘਿਆਈ ਤੇ ਵੱਧ ਜਾਏਗੀ। ਜਿਹੜੇ ਦੁੱਖ ਕਈ ਜਨਮਾਂ 'ਚ ਭੋਗਣੇ ਆਉਂਦੇ ਨੇ, ਉਸ ਸਾਲ 2 ਸਾਲ ਦੇ 'ਚ ਭੋਗਣੇ ਨੇ, ਇਸੇ ਜਨਮ ਦੇ 'ਚ ਭੋਗਣੇ ਨੇ, ਦੁੱਖ ਬੜੇ ਗਹਿਰੇ ਹੋ ਜਾਂਦੇ ਨੇ, ਅੱਗੇ ਨਹੀਂ ਇਸੇ ਜਨਮ 'ਚ ਭੋਗਣੇ ਨੇ, ਹੁਣੇ ਗੱਲ ਨਿਬੜੇ, ਦੁੱਖ ਬਹੁਤ ਗਹਿਰੇ ਹੋ ਜਾਂਦੇ ਨੇ।
ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਗਹਿਰਾਈ ਵੱਧ ਜਾਂਦੀ ਹੈ। ਕੁਛ ਪੁਰਸ਼ ਐਸੇ ਜੋ ਆਤਮ ਰਸ ਦੇ ਚ ਲੀਨ ਨੇ ਤੇ ਫਿਰ ਵੀ ਸਰੀਰਕ ਤਲ ਤੇ ਰੋਗੀ, ਮਾਨਸਿਕ ਤਲ ਤੇ ਸੋਗੀ ਨਹੀਂ ਆਉਣਗੇ, ਮਾਨਸਿਕ ਤਲ ਤੇ ਆਨੰਦਿਤ, ਮਾਨਸਿਕ ਤਲ ਤੇ ਖਿੜੇ ਹੋਏ, ਸਰੀਰਕ ਤਲ ਤੇ ਰੋਗੀ। ਮੈਂ ਇਹਨਾਂ ਅੱਖਾਂ ਨਾਲ ਬੜੇ ਬੜੇ ਬ੍ਰਹਮ ਗਿਆਨੀ ਵੀ ਦੇਖੇ ਨੇ, ਸਰੀਰਕ ਤਲ ਤੇ ਰੋਗੀ। ਐਸਾ ਅਨੁਭਵ ਦੇ ਚ ਆਇਆ, ਇਸੇ ਜਨਮ ਵਿੱਚ ਖੇਡ ਨਿਬੜ ਰਹੀ ਹੈ, ਕੱਲ ਖਤਮ ਹੋ ਰਹੀ ਹੈ। ਭੋਗੇ ਬਿਨ ਭਾਗੇ ਨਹੀਂ, ਕਰਮ ਬਿਨਾਂ ਭੋਗੇ ਨਾਸ ਨਹੀਂ ਆਉਂਦਾ, ਮਿਟਦਾ ਹੀ ਨਹੀਂ। ਪੁਰਬ ਲੋ ਕ੍ਰਿਤ ਕਰਮ ਨੈ ਮਿਟੇ ਰੀ ਘਰ ਗੈਣ, ਜ਼ਮੀਨ ਦੇ ਉੱਤੇ ਬੋਇਆ ਹੋਇਆ ਬੀਜ ਮੇਰਾ ਕੋਈ ਹੋਰ ਵੀ ਖਾ ਸਕਦਾ, ਪਰ ਮੈਂ ਜੀਵਨ ਵਿੱਚ ਜੋ ਬੋਇਆ ਉਹ ਤਾਂ ਮੈਨੂੰ ਹੀ ਖਾਣਾ ਪਏਗਾ। ਆਪ ਬੀਜ ਆਪੇ ਹੀ ਖਾਏ, ਉਹ ਦੂਸਰਾ ਨਹੀਂ ਖਾਂਦਾ, ਉਹ ਤੇ ਉਸਨੂੰ ਹੀ ਖਾਣਾ ਪਏਗਾ ਜਿਸਨੇ ਜੀਵਨ ਵਿੱਚ ਬੀਜਿਆ। ਕਰਮ ਦਾ ਬੀਜ ਤੇ ਜੀਵਨ ਵਿੱਚ ਵੀ ਬੋਵਾਂਗੇ ਨਾ, ਮੈਂ ਹੀ ਮਨ ਨਾਲ ਜੋ ਕਰਮ ਕਰਾਂਗਾ ਉਸਦੇ ਸੰਸਕਾਰ ਤੇ ਮੇਰੇ 'ਚ ਹੀ ਬਣਨਗੇ, ਤੇ ਉਸਦਾ ਦੁੱਖ ਦੂਸਰਾ ਕਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਭੋਗੇਗਾ, ਤੀਸਰਾ ਕਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਭੋਗੇ। ਉਹ ਦੁੱਖ ਤੇ ਮੈਂ ਹੀ ਭੋਗਾਂਗਾ, ਮੇਰੇ ਨਾਲ ਕੋਈ ਸਹਾਨੁਭੂਤੀ ਕਰ ਸਕਦਾ, ਹਮਦਰਦੀ ਕਰ ਸਕਦਾ। ਹਮਦਰਦ ਤੋਂ ਮੁਰਾਦ ਦੂਜੇ ਦਾ ਦਰਦ ਮੈਂ ਮਹਿਸੂਸ ਕਰਦਾ, ਹਮਦਰਦੀ। ਇਹਨੂੰ ਹਿੰਦੀ ਸੰਸਕ੍ਰਿਤੀ 'ਚ ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ ਸਹਾਨੁਭੂਤੀ। ਦੂਜੇ ਦਾ ਦੁੱਖ ਮੈਂ ਮਹਿਸੂਸ ਕਰਦਾ, ਹਮਦਰਦੀ। ਲੇਕਿਨ ਦੂਜੇ ਦਾ ਦਰਦ ਮਹਿਸੂਸ ਕਰਨ ਨਾਲ ਦੂਜੇ ਦਾ ਦਰਦ ਮਿਟ ਤੇ ਨਹੀਂ ਜਾਂਦਾ, ਦੂਜੇ ਦਾ ਦੁੱਖ ਖਤਮ ਤੇ ਨਹੀਂ ਹੋ ਜਾਂਦਾ। ਹਮਦਰਦੀ ਜਦਾਣ ਨਾਲ ਕੋਈ ਦਰਦ ਅਗਲੇ ਦਾ ਮਿਟ ਤੇ ਨਹੀਂ ਜਾਂਦਾ, ਖਤਮ ਤੇ ਨਹੀਂ ਹੋ ਜਾਂਦਾ। ਵਕਤੀ ਤੌਰ ਤੇ ਥੋੜ੍ਹੀ ਜਿਹੀਆਂ ਤਸੱਲੀ ਆਉਂਦੀ ਹੈ, ਜਿਹਨੂੰ ਪਰਚਾਵਣੀ ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ। ਬਸ ਐਵੇਂ ਅਗਲੇ ਦਾ ਮਨ ਪਰਚਾਵਣਾ ਹੈ, ਪਰਚਾਵਣੀ ਦਾ ਇੰਨਾ ਹੀ ਮਤਲਬ ਹੈ, ਅਗਲੇ ਦਾ ਮਨ ਪਰਚਾ ਦਈਏ ਥੋੜ੍ਹਾ। ਹੋਰ ਪਰਚਾਵਣੀ ਦਾ ਕੀ ਮਤਲਬ, ਥੋੜ੍ਹਾ ਪਰਚਾ ਦਈਏ, ਥੋੜ੍ਹੀ ਤਸੱਲੀ ਕਰਾ ਦਈਏ, ਥੋੜ੍ਹਾ ਇਸ ਦੇ ਖਿਆਲ ਨੂੰ ਬਦਲੀਏ। ਹਮਦਰਦੀ ਜਤਾ ਕੇ ਦੁੱਖ ਤੇ ਭੋਗਣਾ ਪਏਗਾ। ਧੰਨ ਗੁਰੂ ਨਾਨਕ ਦੇਵ ਜੀ ਮਹਾਰਾਜ ਦੀ ਬਾਣੀ ਕਹਿੰਦੀ ਹੈ, ਜਿੱਥੇ ਤੱਕ ਸੰਸਾਰ ਤੇ ਨਿਗਾਹ ਮਾਰੀਏ ਖੇੜਾ ਨਹੀਂ ਹੈ, ਸਦੀ ਵੀ ਖੇੜਾ ਨਹੀਂ ਹੈ। ਹਾਂ ਸਦੀ ਵੀ ਰੋਗ ਹੈ, ਸਦੀ ਵੀ ਖੁਸ਼ੀ ਨਹੀਂ ਹੈ, ਹਾਂ ਸਦੀ ਵੀ ਦੁੱਖ ਹੈ। ਜੋ ਜੋ ਦੀਸੇ ਸੋ ਸੋ ਰੋਗੀ, ਰੋਗ ਰਹਿਤ ਮੇਰਾ ਸਤਿਗੁਰ ਜੋਗੀ। ਫਿਰ ਪਾਤਸ਼ਾਹ ਇੱਥੇ ਤੱਕ ਕਹਿ ਦਿੰਦੇ ਨੇ, ਦੁੱਖ ਕੀ ਪੰਡਾਂ ਖੁੱਲੀਆਂ, ਸੁੱਖ ਨਾ ਨਿਕਸਿਓ ਕੋਏ। ਹਰ ਬੰਦਾ ਦੁੱਖਾਂ ਦੀ ਪੰਡ ਹੈ, ਹੋਰ ਕੁਛ ਵੀ ਨਹੀਂ ਹੈ। ਜ਼ਰਾ ਖੋਲ ਕੇ ਦੇਖੋ, ਸਿਵਾਏ ਦੁੱਖਾਂ ਤੋਂ ਹੋਰ ਕੁਛ ਵੀ ਨਹੀਂ ਨਿਕਲਦਾ। ਜਾਂ ਮਨੁੱਖ ਆਪਣੇ ਰੋਗ ਦੀ ਗੱਲ ਕਰੇਗਾ, ਜਾਂ ਆਪਣੇ ਸੋਗ ਦੀ, ਚਿੰਤਾ ਦੀ। ਜ਼ਰਾ ਖੋਲ੍ਹ ਕੇ ਦੇਖੋ। ਅਤੇ ਮੈਂ ਅਕਸਰ ਅਰਜ਼ ਕਰਦਾ ਹੁੰਦਾ, ਦੂਜੇ ਨੂੰ ਖੋਲ੍ਹਣਾ ਕੀ ਹੈ, ਦੂਜੇ ਨੂੰ ਕਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਖੋਲ੍ਹੀਏ। ਬਸ ਆਪਣਾ ਇੱਕ ਰੋਗ ਬਿਆਨ ਕਰੋ, ਅਗਲੇ ਦੇ 10 ਰੋਗਾਂ ਦੀ ਗੱਲ ਸੁਣਨੀ ਪਏਗੀ। ਆਪਣੀ ਇੱਕ ਚਿੰਤਾ ਕਿਸੇ ਦੇ ਅੱਗੋਂ ਰੱਖੋ, ਅਗਲੇ ਦੀਆਂ ਹਜ਼ਾਰਾਂ ਚਿੰਤਾਵਾਂ ਦੀ ਗੱਲ ਸੁਣਨੀ ਪਏਗੀ। ਸਿਆਣੇ ਮਨੁੱਖ ਆਪਣੀ ਚਿੰਤਾ ਕਦੇ ਕਿਸੇ ਦੇ ਅੱਗੋਂ ਨਹੀਂ ਰੱਖਦੇ, ਔਰ ਆਪਣੇ ਰੋਗ ਦੀ ਵਿਆਖਿਆ ਵੀ ਕਿਸੇ ਦੇ ਅੱਗੋਂ ਨਹੀਂ ਕਰਦੇ। ਇਹ ਵੀ ਮੈਂ ਅਰਜ਼ ਕਰਦੇ ਹਾਂ। ਇੱਕ ਆਲਮ ਐਸਾ ਕਹਿੰਦਾ, ਮੇਰੇ ਚਿਹਰੇ ਸੇ ਗਮ ਆਸ਼ਕਾਰਾ ਨਹੀਂ ਹੈ, ਕਹਿੰਦਾ ਮੈਂ ਜੀਵਨ ਭਰ ਆਪਣੇ ਮੱਥੇ ਤੇ ਦੁੱਖ ਨੂੰ ਪ੍ਰਗਟ ਹੀ ਨਹੀਂ ਆਉਣ ਦਿੱਤਾ, ਪ੍ਰਗਟ ਹੀ ਨਹੀਂ ਆਉਣ ਦਿੱਤਾ। ਮੇਰੇ ਚਿਹਰੇ ਸੇ ਗਮ ਆਸ਼ਕਾਰਾ ਨਹੀਂ ਹੈ, ਪਰ ਯੇ ਨਾ ਸਮਝ ਕੇ ਯੇ ਗਮ ਕਾ ਮਾਰਾ ਨਹੀਂ ਹੈ, ਡੂਬਨੇ ਕੋ ਤੋ ਡੂਬੇ ਹਮ ਵੀ ਲੇਕਿਨ ਅਹਲੇ ਸਾਹਿਲ ਕੋ ਹਮਨੇ ਪੁਕਾਰਾ ਨਹੀਂ ਹੈ। ਕਹਿੰਦਾ ਡੁੱਬਿਆ ਮੈਂ ਵੀ ਹਾਂ, ਗੋਤੇ ਮੈਂ ਵੀ ਖਾਧੇ ਨੇ, ਪਰ ਮੈਂ ਇਹ ਨਹੀਂ ਆਖਿਆ ਲੈ ਮੈਂ ਡੁੱਬ ਗਿਆ ਜੀ, ਮੈਂ ਮਰ ਗਿਆ ਜੀ, ਮੈਂ ਡੁੱਬ ਗਿਆ ਜੀ, ਇਹ ਰੋਲਾ ਮੈਂ ਨਹੀਂ ਪਾਇਆ। ਇਹ ਫਕੀਰ ਤਬੀਅਤ ਇਨਸਾਨ ਇੰਝ ਕਹਿੰਦਾ,
कोई जरा रौला पाता जी, मैं डुब गया जी, मैं मर गया जी, कोई शांत रह जाता है, चुप रह जाता है। दुख दियां ये दो धारावां ने तन दे च रोग बन के प्रगट आउंदा है, मन दे च सोग बन के प्रगट आउंदा है। और जो वास्तविक भगत है ते कर्मा दा नबेड़ा जिसका हो गया, महाराज कहिंदे रोग सोग दुख जरा मरा हर जने नहीं निकटाने। हरी दे जन दे नेड़े तन दे च रोग नहीं आउंदा, मन दे च सोग नहीं आउंदा। तन करके स्वस्थ आउंदा, मन करके आनंदित आउंदा, खिड़िया आउंदा। नानक भगतां सदा विगास, सदीवी खेड़ा आउंदा उहनां कोल। इह नहीं कि फुल्लां दी तरह खिड़े रात नूं मुरझा गए, या मौसम दे मुताबक खिड़े फिर टुट गए मुरझा गए। हासे रोणियां च बदलदे तुसीं देखदे हो, जवानी बुढ़ापे दे च डल रही है, खुशियां गम दे च बदल जांदियां ने, हासे रोने दे च बदल जांदे ने। नानक भगतां सदा विगास, भगतां दे मन दे सदीवी विगास है। किस तरह, क्यों? सुनिए दुख पाप का नाश, परमात्मा दा नाम की सुनिए पाप नाश हो गए। ते पापां तो ही दुख पैदा होंदे सन, दुख नाश हो गए। ते पाप की, मेरे जिस कर्म तो किसी नूं चोट पहुंची है बस यही पाप है। अपने हिसाब नाल कोई मनुख अपने हिसाब नाल गिणेगा तो फिर एक भी मुसलमान पुनीत नहीं, कोई फकीर नहीं है। ते जे मुसलमान अपने ढंग नाल देखे तो फिर कोई मोमन नहीं है, सारे ही काफिर ने। अपना दृष्टिकोण नहीं, प्रभु का दृष्टिकोण, ईश्वरी विधान का दृष्टिकोण उस सामने रखना पड़ेगा, बाकी सारे समाजिक नियम ने। मेरे जिस कर्म तो किसी नूं भी चोट पहुंची है, किसी के धन नूं चोट पहुंची है, किसी के मन नूं चोट पहुंची है, किसी की इज्जत आवरू नूं चोट पहुंची है, किसी की आर्थिक ढांचे नूं चोट पहुंची है, या किसी के शरीर नूं चोट पहुंची है, ये चोट पलट के वापस आउंदी है। दुख दिता होया पलट के वापस आ जाता है। इतनी मैं अर्ज कर दें। भाई साहब भाई गुरदास जी की पंक्ति भी थोड़े सामने रखते हैं। दिता लईए आपना, अण दिते किछ हथ ना आवे। जो जगत नूं दिता सी पलट के वापस आ गया, और कई गुणा वापस आया। दिता होया दुख कई गुणा पलट के वापस आता है, दिता होया सुख कई गुणा पलट के वापस आता है। रब दा नियम, जो मैं धरती नूं बीज नहीं दे सकता, मैं धरती कोल फल दी मंग भी नहीं कर सकता। और जैसा मैं बीज धरती नूं देना है, उस तो विपरीत, उस तो उल्ट कोई दूजे फल दी भी मैं मंग नहीं कर सकता। वही फल मैनू मिलेगा जो मैं बीज बोया है। आप बीज आपे ही खाए, उन्हां दे पाप नाश हो जांदे ने, इस करके दुख नाश हो जांदे ने। क्यों? परमात्मा दा नाम सुनन करके। ते तुसी आखोगे बड़ा कीर्तन सुनिया सी, ते बड़ी कथा सुनी है, बड़ा पाठ सुने है, दुख ते मौजूद है, तन दे च रोग बन के मौजूद है, मन दे सोग बन के मौजूद है। बड़ा कीर्तन सुने है और सुन रहे हैं, बड़ी कथा सुनी है सुन रहे हैं। कथा सुनत मन हरिया होवे, मन बाग बाग हो जाता है, ऐसा नहीं दिखाई देता। कीर्तन सारी मैल धो देंदा है, ऐसा नहीं दिखाई देंदा। बहुत सुने है, बहुत सुने है। तो इत्थे दो तरह की तरक खड़ी हो सकती है, या तो सुनिया ही नहीं, क्योंकि रोग जो मौजूद है, सोग जो मौजूद है, या फिर नास्तिकां दा दूजा तर्क, नाम दे सुनन नाल कोई दुख नहीं मिटदे, कोई सोग नहीं मिटदा, रहिंदा है।
ਇਹਨਾਂ ਦੋਹਾਂ ਵਿੱਚ ਤੇ ਇੱਕ ਗੱਲ ਮੰਨਣੀ ਪੈਗੀ। ਗੁਰਦੁਆਰੇ ਆਉਣ ਵਾਲਾ ਆਸਥਿਕ ਹੈ ਤੂੰ ਕਬੂਲ ਕਰਨਾ ਪਏਗਾ ਨਹੀਂ ਸੁਣਿਆ, ਦੁੱਖ ਮੌਜੂਦ ਹੈ ਨਹੀਂ ਸੁਣਿਆ ਪਰਮਾਤਮਾ ਦਾ ਨਾਮ, ਸੋਗ ਮੌਜੂਦ ਹੈ ਨਹੀਂ ਸੁਣਿਆ ਪਰਮਾਤਮਾ ਦਾ ਨਾਮ। ਸੁਣਨ ਦੀ ਕਿਤਨੀ ਮਹਿਮਾ ਹੈ ਔਰ ਵਾਸਤਵਿਕ ਉਹ ਸਰੋਤ ਕੀ ਹੈ। ਭਗਤ ਤੇ ਕਬੀਰ ਦਾ ਇੱਕ ਬੜਾ ਕੀਮਤੀ ਸਲੋਕ, ਕਬੀਰ ਸਤਿਗੁਰ ਸੂਰ ਮੈਂ ਬਾਇਆ ਬਾਨ ਜੋ ਏਕ, ਇੱਕ ਬਚਨ ਸਤਿਗੁਰ ਸੂਰ ਮੈਂ ਦਾ ਆਇਆ। ਬਚਨ ਦੇ ਪਿੱਛੇ ਤਾਕਤ ਚਾਹੀਦੀ ਹੈ, ਕਿਸੇ ਅਧਿਆਤਮਕ ਪੁਰਸ਼ ਦਾ ਬੋਲ ਹੋਵੇ, ਕਿਉਂਕਿ ਉਹ ਆਉਂਦਾ ਹੀ ਪਰਮਾਤਮਾ ਤੋਂ ਹੈ। ਜੈਸੇ ਮੈਂ ਆਵੇ ਖਸਮ ਕੀ ਬਾਣੀ, ਉਸ ਬੋਲ ਵਿੱਚ ਜਾਨ ਆਉਂਦੀ ਹੈ ਔਰ ਉਹ ਬੋਲ ਅਮਰ ਆਉਂਦਾ ਹੈ, ਉਸ ਬੋਲ ਦੀ ਸ਼ਕਤੀ ਆਉਂਦੀ ਹੈ। ਉਹ ਬੋਲ ਕਦੀ ਪੁਰਾਣਾ ਨਹੀਂ ਆਉਂਦਾ, ਬਾਕੀ ਸਾਰੇ ਬੋਲ ਪੁਰਾਣੇ ਹੋ ਜਾਂਦੇ ਨੇ। ਕਿਸੇ ਮਹਾਨ ਕਵੀ ਦੀ ਕਵਿਤਾ ਵੀ ਤਿੰਨ ਦਫ਼ਾ ਤੋਂ ਜ਼ਿਆਦਾ ਨਹੀਂ ਸੁਣ ਸਕਾਂਗੇ, ਪਰ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੇ ਕਦੀ ਗੁਰਬਾਣੀ ਨੂੰ ਗਹਿਰਾਈ ਨਾਲ ਪੜ੍ਹਿਆ, ਰੋਜ਼ ਰੋਜ਼ ਪੜ੍ਹਦਿਆਂ ਨਵਾਂ ਰਸ ਤੇ ਗੁਰਬਾਣੀ ਨਿਤ ਨਵੀਂ, ਸਾਹਿਬ ਮੇਰਾ ਨੀਤ ਨਵਾਂ ਸਦਾ ਸਦਾ ਦਾਤਾਰ। ਬੋਲ ਜੋ ਪੁਰਾਣੇ ਨਾਵਨ ਉਹ ਨਵੇਂ ਦਾਤਾਰ ਦੇ, ਜੋ ਸਦਾ ਨਵੀਨ ਹੈ ਉਸਦੇ ਬੋਲ ਨੇ। ਕਬੀਰ ਸਤਿਗੁਰ ਸੂਰਮੇ ਬਾਇਆ ਬਾਨ ਜੋ ਏਕ, ਲਾਗਤ ਹੀ ਭੋਏ ਗਿਰ ਭਰਿਆ ਭਰਿਆ ਕਰੇ ਜੇ ਛੇਕ। ਇਹ ਮੈਂ ਸੁਣਿਆ ਕਿ ਬਾਣੀ ਦਾ ਬਾਣ ਲੱਗਣ ਦਾ ਕੀ, ਮੈਂ ਸੁਣਨਾ ਸੁਣਿਆ, ਸੁਣਦਿਆਂ ਹੀ ਲਾਗਤ ਹੀ ਭੋਏ ਗਿਰ ਭਰਿਆ ਜ਼ਮੀਨ 'ਤੇ ਆ ਗਿਆ, ਮੈਂ ਤਾਂ ਸਾਰਿਆਂ ਦੇ ਚਰਨਾਂ ਦੀ ਖਾਕ ਬਣ ਗਿਆ। ਸ਼ਬਦ ਦਾ ਤੀਰ ਕੀ ਲੱਗਿਆ, ਹੁਣ ਮੈਂ ਹਰ ਇੱਕ ਦੇ ਕਦਮਾਂ ਦੀ ਖਾਕ ਹੋ ਗਿਆ। ਪਰਾ ਕਰੇਜੇ ਛੇਕ, ਕਰੇਜੇ 'ਚ ਛੇਕ ਕਿਸ ਚੀਜ਼ ਦਾ, ਬਿਰਹੇ ਦਾ, ਬੈਰਾਗ ਦਾ। ਇਹ ਮੈਂ ਸੁਣਿਆ ਕਿ ਬਿਰਹਾ ਪੈਦਾ ਹੋ ਗਿਆ, ਬੈਰਾਗ ਪੈਦਾ ਹੋ ਗਿਆ। ਇਹ ਮੈਂ ਸੁਣਿਆ ਕਿ ਮੈਂ ਤਾਂ ਸਾਰਿਆਂ ਦੇ ਚਰਨਾਂ ਦੀ ਖਾਕ ਹੋ ਗਿਆ। ਜਿਸ ਢੰਗ ਨਾਲ ਸਿੱਖ ਆਪਣਾ ਸਰੂਪ ਪੇਸ਼ ਕਰਦਾ ਹੈ ਔਰ ਆਮ ਮੰਦਰ ਮਸਜਿਦਾਂ ਦੇ ਜਾਣ ਵਾਲੇ ਧਾਰਮਿਕ, ਬੜਾ ਸ਼ੁੱਧ ਹੰਕਾਰ ਆਉਂਦਾ ਇਹਨਾਂ ਕੋਲ, ਇਹ ਵੀ ਮੈਂ ਅਰਜ਼ ਕਰਦੇ ਹਾਂ। ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ ਇੱਕ ਪਾਪੀ ਕੋਲ, ਇੱਕ ਗੁਨਾਹਗਾਰ ਕੋਲ ਹੰਕਾਰ ਕਰਨ ਵਾਸਤੇ ਕੁਛ ਵੀ ਨਹੀਂ ਆਉਂਦਾ, ਇੱਕ ਚੋਰ ਕੋਲ ਹੰਕਾਰ ਕਰਨ ਵਾਸਤੇ ਕੁਛ ਵੀ ਨਹੀਂ ਆਉਂਦਾ। ਸਮਾਜ ਦੇ 'ਚ ਕਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਆ ਸਕਦਾ ਹੈ ਕਿ ਮੈਂ ਮਾੜਾ ਮੋਟਾ ਚੋਰ ਨਹੀਂ ਵੱਡਾ ਚੋਰ ਹਾਂ, ਕਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਆਪਣੇ ਹੰਕਾਰ ਨੂੰ ਪ੍ਰਗਟ ਕਰੇਗਾ। ਸਮਾਜ ਦੇ 'ਚ ਚੋਰ ਹੈ, ਯਾਰ ਹੈ, ਦੁਰਾਚਾਰੀ ਹੈ, ਠੱਗ ਹੈ, ਉਹਦਾ ਹੰਕਾਰ ਟਿਕ ਨਹੀਂ ਸਕਦਾ। ਚੋਰੀ ਦਾ ਕੀ ਹੰਕਾਰ, ਠੱਗੀ ਦਾ ਕੀ ਹੰਕਾਰ, ਪਰ ਮਨੁੱਖ ਦਾਨ ਦਾ ਤਾਂ ਹੰਕਾਰ ਕਰ ਸਕਦਾ ਹੈ, ਗਿਆਨ ਦਾ ਤਾਂ ਹੰਕਾਰ ਕਰ ਸਕਦਾ ਹੈ, ਕੀਤੇ ਹੋਏ ਨਿਤਨੇਮ ਦਾ ਹੰਕਾਰ ਕਰ ਸਕਦਾ ਹੈ, ਕੀਰਤਨ ਕਰਨ ਦਾ ਹੰਕਾਰ ਕਰ ਸਕਦਾ ਹੈ, ਕੀਰਤਨ ਸੁਣਨ ਦਾ ਹੰਕਾਰ ਕਰ ਸਕਦਾ ਹੈ। ਇਸ ਵਾਸਤੇ ਕੁਛ ਤਾਰਕਿਕ ਲੋਕ ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ ਸ਼ੁੱਧ ਹੰਕਾਰ ਨਾਲ ਭਰੇ ਹੋਏ ਚਿਹਰੇ ਮੰਦਰ ਮਸਜਿਦ ਮਸਜਿਦਾਂ 'ਚ ਜੋ ਹੈ ਨਿਕਲਦੇ ਹੋਏ ਦਿਖਾਈ ਦੇ ਰਹੇ ਨੇ। ਇਕਬਾਲ ਨੇ ਇੱਥੋਂ ਹੀ ਤਨਸ ਕਰ ਦਿੱਤੀ ਸੀ, ਬੜਾ ਸ਼ੁੱਧ ਹੰਕਾਰ ਦੇਖਣ ਨੂੰ ਮਿਲਦਾ ਹੈ, ਧਰਮ ਦਾ ਹੰਕਾਰ, ਗਿਆਨ ਦਾ ਹੰਕਾਰ, ਅਸੀਂ ਗੁਰਬਾਣੀ ਸੁਣ ਕੇ ਆਇਆ, ਨਿਵਾਜ਼ ਪੜ੍ਹ ਕੇ ਆਇਆ, ਇਸ ਦਾ ਹੰਕਾਰ ਹੱਦ ਹੋ ਗਈ। ਉਸਨੇ ਹੀ ਸੁਣਿਆ ਕੀਰਤਨ ਜੋ ਸਾਰਿਆਂ ਦੇ ਚਰਨਾਂ ਦੀ ਖਾਕ ਹੋ ਗਿਆ। ਭਾਈ ਸਾਹਿਬ ਭਾਈ ਵੀਰ ਸਿੰਘ ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ ਮੇਰੇ ਛੁਪੇ ਰਹਿਣ ਦੀ ਇੱਛਾ, ਹੁਣ ਤਾਂ ਮੈਂ ਬਿਲਕੁਲ ਛੁਪ ਜਾਣਾ ਚਾਹੁੰਦਾ, ਮਿਟ ਜਾਣਾ ਚਾਹੁੰਦਾ। ਐਸੇ ਪੈਰਾਂ ਦੇ ਥੱਲੇ ਹੋ ਜਾਵਾਂ ਕਿਸੇ ਦੀ ਨਿਗਾਹ ਵੀ ਮੇਰੇ 'ਤੇ ਨਾ ਪਏ, ਮੇਰੇ ਛੁਪੇ ਰਹਿਣ ਦੀ ਇੱਛਾ। ਅਤੇ ਛੁਪ ਤਾਂ ਉਹ ਹੀ ਸਕਦਾ ਜੋ ਕਦਮਾਂ 'ਤੇ ਥੱਲੇ ਹੋ ਜਾਏ। ਕਬੀਰ ਸਤਿਗੁਰ ਸੂਰ ਮੈਂ ਬਾਇਆ ਬਾਨ ਜੋ ਏਕ, ਲਾਗਤ ਹੀ ਭੋਏ ਗਿਰ ਭਰਿਆ ਭਰਿਆ ਕਰੇ ਜੇ ਛੇਕ। ਅਗਰ ਸੁਣ ਲਿਆ ਤਾਂ ਮਹਾਰਾਜ ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ ਸੁਣਦਿਆਂ ਇਹ ਮਨੁੱਖ ਮਾਮੂਲੀ ਨਹੀਂ ਹੋਵੇਗਾ, ਨਿਰਾ ਇਸ ਦੇ ਦੁੱਖ ਤੇ ਪਾਪ ਹੀ ਨਾਸ ਨਹੀਂ ਆਉਣਗੇ, ਇਹ ਸਿੱਧ ਪੁਰਸ਼ ਹੋ ਜਾਏਗਾ, ਇਹਦੇ ਕੋਲ ਵਾਕ ਸਤਿਆ ਆ ਜਾਏਗੀ।
जिसने परमात्मा का बोल सुन लिया वो बोल हुण उस मनुख के बोलों में मिश्रित हो जाएगा और उसका बोल वाक सत्या नू जन्म देवेगा। जिन्हें परमात्मा का बोल सुन लिया कन्ना दे राही परमात्मा का बोल उसकी जबान ते बैठ जाएगा। प्रभ जी बसे साध की रसना उसकी जबान ते परमात्मा का बोल बैठ जाएगा। तो जिदी जबान ते परमात्मा का बोल है बोल व्यर्थ नहीं जाएगा सिद्ध हो जाएगा। सुनी है सिद्ध परमात्मा का नाम सुन के सिद्ध बन जाएगा उदे कोल वाक सत्या आ जाएगी। कहिंदे ने सिद्ध पुरश कोल की आउंदा है उदे हत्थां च बरकत आउंदी है उदे कदमां विच क्रांति आउंदी है उदे बोलां विच सत्या आउंदी है। इह सिद्ध पुरश दे लक्षण ने। सुणी है सिद्ध पीर सुरनाथ जो प्रभु का नाम सुन लैंदे ने सिद्ध बन जांदे ने पीर बन जांदे ने नाथ बन जाते हैं देवते बन जाते हैं बड़े पावन पवित्र हो जाते हैं उन्होंने ज्ञान की प्राप्ति हो जाती है। पीर फकीर वर्गी पदवी प्राप्त कर लेंगे। नाथ यह शब्द चलदिया इतों है जिसकी नक दे नथ हो कहें नथे होया है जो सारे अपने इंद्रिया काबू पा लवे नथ लवे उदे हाथ पैर गलत पासे नहीं जांदे उदियां अखां गलत पासे नहीं जांदियां रसना कन नासका त्वचा सब नूं उसने नथ पा दिती है। उन्हों कहने नाथ इसने अपने तमाम इन ज्ञान इंद्रिया नूं नथ लिया काबू कर लिया। भगत नामदेव जी महाराज कहिंदे ने दस बैरागन मोहे बस कीने पंचों का मिटना। ये दस बैरागना इंद्रे में काबू कर लेने पंजां दा ते नामो निशानी कदों दा मिट गया उन्हां दा ते मैं नामो निशानी मिटा दिता है। अज क्रोध नूं लभोगे है ही कोई नहीं मोह नूं लभोगे है ही कोई नहीं। मोह ते कदों दा प्रेम बन गया क्रोध ते कदों दा दया बन गया हंकार ते कदों दा निर्माणता दा रूप धारण कर गया और काम ते कदों दा लज्जा बन गया शर्मो हया बन गया। जितनी समझ वधदी है उतनी लज्जा वधदी है शर्म वधदी है और जितना बेश समझ मनुख होवेगा उतना बेशर्म होवेगा गुस्ताखी माफ। सूझ बूझ वध गई शर्म वध जाएगी समझ दे नाल शर्म वध जाएगी। बाबा अतर सिंह उन्हां ते एक प्रश्न सी और ये प्रश्न अकाली कौर सिंह ते भी सी दोहां दी जीवन कथा देच मैं पढ़िया। पहलगाम देच माता भाग कौर ने प्रश्न कर दिता सी अकाली कौर सिंह ते। कश्मीर दे इलाके दे जिहड़े सज्जन ने माता भाग कौर नूं जाणदे होणगे दस्तार सजांदे सन मर्दां दी तरह बोलदे सन अकाली कौर सिंह दी अक्सर सेवा करदे सन। वैसे उन्हां दा अपना होटलां दा धंधा सी कश्मीर दे एक संपन्न घराने दी ए स्त्री सी और नाम रंग नाल रंगी हुई। अकाली कौर सिंह ते प्रश्न तुसी इतनी संकोचवी तबीयत दे क्यों हो इतने शर्मीले क्यों हो इतना संकोच इतनी शर्म। उस वक्त अकाली जी ने तो इतना ही जवाब दिता सी कहिंदे मैं हां ते कुछ नहीं सारा कश्मीर मेरा सन्मान करदा है शर्म नाल मेरा सिर झुक जांदा मैं की करा बिरती संकोचमई हो जांदी लोकी सन्मान देंदे ने इतनी मेरी पात्रता नहीं है। दूसरा इस सन्मान तो छुपे रहने की चाह है इस वास्ते संकोचमई बिरती है। समझ वधदी है संकोच वधदा है समझ वधदी है शर्म वधदी है बेसमझी है बेशर्मी है। भूल के भी इस चक्कर च ना पै जाना कि जिथे शर्म हया को नहीं वह समझदार होवेगा बिल्कुल नहीं बेसमझ होवेगा कोई समझ नहीं है। आम लोगों का ऐसा ख्याल है
की होया बेशर्मी है, समझदार ते हैं, ये किस तरह हो सकता है? समझदार होवे ते बेशर्म होवे, हो ही नहीं सकता है। शर्म है समझ तो पैदा होती है, बेसमझी तो बेशर्मी है, उसका जो है जन्म आता है। जितनी समझ बढ़ती है संकोचमयी बिरतियां जो है अंदर जन्म लेंदियां ने, शर्मीलापन भी उस दे अंदर आ सकता है। साहिब कहते हैं अगर उसने नाम सुने है तो सिद्ध बन जाएगा, पीर बन जाएगा, नाथ बन जाएगा, अपने इंद्रिया नु काबू कर लेगा, नाथ पा छेगा, देवता हो जाएगा। हाँ जी, सुनिया धरत वल आकाश, सुनन दे नाल उसनु धरती दे राज दा पता चल जाएगा कि धरती नु किसने चुकया। क्योंकि पुराणक मत ए है कि जमीन दे थले धौला बैल है, चिट्टे रंग दा एक बैल है, उसने चुकी हुई है। महाराज कहते परमात्मा दा नाम जो सुन लवेगा इस धरती दे राज दा भी उसनु ज्ञान हो जाएगा। इसका मतलब जिसनों असी साइंटिस्ट कहने विज्ञानक, परमात्मा का नाम सुन के वह विज्ञानक भी हो सकता है। और विज्ञान के संबंध में बड़ी अगम्मी खोजा ने गुरु ग्रंथ साहब जी महाराज के। खैर मुख्तसर मैं अर्ज़ करा, समा हो गया। महाराज कहते हैं परमात्मा का नाम जो सुन लेंदा है उसनों पता चल जाता है आकाश किस तरह खड़ा है और ये धौला बैल की है और जमीन किस दे आसरे ते खड़ी है, इस सारी सच्चाई दा उसनु पता चल जांदा। हां जी, सुनिए दीप लो पाताल, जितने जजीरे ने आइलैंड जिन्हां नु कहिंदे ने दीप, हिंदी विच कहिंदे ने, संस्कृत विच दीप, पानी ने जो अपने विच, सागर ने जो अपने विच धरती नु पैदा कीता होया, थां थां ते इन्हां नु दीप कहिंदे ने। परमात्मा दा नाम सुनन नाल सारे दीपां दा पता चल जांदा है। हैरानगी दी गल है, उन्हां दे नाल हवाई जहाज नहीं सन, नौखंड पृथ्वी दा भी जिक्र है, सारे दीपां दा भी जिक्र है, खंडा ब्रह्मंडा दा भी जिक्र है, और इस तरह दियां कोई दूरबीना खुरदबीना नहीं सन, कोई हवाई जहाज भी नहीं सन। जिंदगी बड़ी छोटी है, सारा किस तरह भ्रमण कीता होवेगा। पहाड़ां दियां गल्लां, दीपां दियां गल्लां, खंडां ब्रह्मंडां दियां गल्लां, सागर दियां गल्लां, परमात्मा दा नाम सुनिया है, आत्मा दे तल ते पहुंचे ने, आत्मा व्यापक है, तो इस तरह दे मनुख नूं कहिंदे ने सर्वज्ञ। सब कुछ दी समझ आ गई, सब कुछ दा जो है पता चल गया। उन्हूं पता चल जांदा है पाताल दा, उसनूं पता चल जांदा है तरह तरह दे जो है जजीरियां दा, और उसनु पता चल जाता है तरह तरह के खंड ब्रह्मंडा का। सुनिया पहो न सके काल, समय का उस दे प्रभाव नहीं पैंदा। कहिंदे ना समय दे नाल चलना चाहिए, समय दे नाल बदलना चाहिए। काल तो मुराद वकत, आम लोग कहिंदे ना वकत दे मुताबिक चलो, समय दे मुताबिक चलो, तो समय दे मुताबिक चलन तो मुराद की आते कहते जो समाज करता वही करो। समाज सारा शराब पिया पींदा है, पियो शराब। समाजिक तल ते स्त्री नगन घूम रही है, घुमो नंगे। समाजिक तल ते अजदवाजी जिंदगी, व्याह शादियां गुड्डी गुड्डे दा खेल बन के रह गई, सवेरे शादी शामी तलाक। तो समाज नाल चलो फिर, जिड़े जिड़े इस वकत दे प्रभाव हेठ आए ने, वकत उन्हां नूं खा जांदा है, समा उन्हें नष्ट कर देता है, समय की मार हेठ आके बर्बाद हो जाते हैं। महाराज कहते परमात्मा का जो नाम सुनते हैं समा उन्हें प्रभावित नहीं करता, समय का वकत का प्रभाव उन्हें नहीं पैंदा, काल का प्रभाव उन्हें नहीं पैंदा, क्योंकि उन्होंने अकाल की गल सुन ली, वो अकाल नाल जो है जुड़े ने। सुने पहो न सके काल, नानक भगतां सदा विगास, भगतां दे मन दे सदीवी विगास बनिया रहिंदा, सदीवी खेड़ा बनिया रहिंदा। क्यों? सुने दुख पाप का, क्योंकि परमात्मा दा नाम सुनदे ने, सुन के उन्हां नूं इतनी उच्ची अवस्था प्राप्त हो जाती है। वास्तविक सुनना की है, मैं फिर दोहरावां, तुसीं आखो असीं ते बहुत सुनिया है, ना तन दे च रोग मिटे, ना मन दा सोग मिटिया, ते ए जड़ियां प्राप्तियां ने ए भी कोई नहीं होईयां,
तो मैं आखांगा नहीं सुनिया, बस नहीं सुनिया। जी आखिए सुनिया तो इसका मतलब गुरु बाबा जी गलत कह रहे हैं फिर, क्योंकि ये कुछ तो होया नहीं जिंदगी नहीं सुनिया ही नहीं। तो तुसी आखोगे असी सुन दे पाया, नहीं है सुनना नहीं है। तो फिर सुनना की है, इसका खुलासा दूजी तीजी पौड़ी नू आधार बना के मैं कल थोड़े सामने रखने की निमाणी कोशिश करांगा। अज थां थां ते समागम सन, घरां दे गुरुद्वारे भी दो समागम होए, इस तरह संगतां दी भी मसरूफीयत रही, दास दी भी मसरूफीयत रही। ते चेला राम जी आए, बहुत थोड़ियां संगतां सन जद उन्होंने कीर्तन आरंभ किया, क्योंकि अज थां थां ते समागम सन, जगह जगह समागम सन। खैर मुख्तसर जो है मैं अर्ज करा, बाकी अगली पौड़ी दी विचार कल थोड़े सामने रखने की कोशिश करांगे। इत्थे जो है समाप्ति, सारयां दा बार बार हार्दिक तौर ते धन्यवाद। भुल चुक दी क्षमा, वाहिगुरु जी का खालसा वाहिगुरु।